الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنعيدها سيرتها الأولى حمد و ثنا اللہ رب کریم کے لیے درود و سلام ہوں اس ذات اقدس اور مقدس پہ جن کا نام نامی اسم گرامی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. مختصر حمد و ثنا کے بعد آج ہم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر گفتگو کر رہے ہیں. تو سب سے پہلے لفظ سیرت کے بارے میں آپ حضرات کے سامنے ذکر کروں گا کہ لفظ سیرت کا معنی کیا ہے، لفظ سیرت کا اصطلاحی معنی اور مفہوم کیا ہے. سیرت کا معنی ہوتا ہے حالت، کیفیت اور طریقہ. جیسا کہ قرآن کریم میں بھی یہ الفاظ موجود ہے، سنعیدها سیرتها الاولى. تو سیرت کا معنی طریقہ، سیرت کا معنی حالت اور سیرت کا معنی کیفیت. اصطلاحی تعریف یہ ہے کہ کسی شخصیت کے حالات کے زندگی کو بیان کرنا، حالات زندگی کا تذکرہ کرنا، اسے سیرت کہا جاتا ہے. مثلا اگر آپ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی سیرت بیان کر رہے ہیں، ان کے حالات زندگی بیان کر رہے ہیں، تو اسے سیرت ابو بکر کہتے ہیں. اگر حضرت عمر فاروق کی بیان کر رہے ہیں تو سیرت عمر کہتے ہیں. اگر حضرت عثمان کی ہے تو سیرت عثمان کہتے ہیں. اگر حضرت علی المرتضیٰ کی ہے تو اسے سیرت علی کہتے ہیں. تو اس اعتبار سے سیرت کا معنی ہوا کسی شخصیت کے سوال عمری، حالات زندگی اور اس کی تاریخ کا تذکرہ کرنا، زندگی کو بیان کرنا، اسے سیرت کہتے ہیں. سیرت النبی کا معنی یہ ہوا کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا، آپ کی زندگی کا اور آپ کے حالات کا ذکر کرنا، اسے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف پہلو ہیں اور ہر پہلو دوسرے پہلو سے ہمیں ممتاز نظر آتا ہے، فوقیت والا نظر آتا ہے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت کو دیکھیں تو بڑے اعلی مقام پر آپ، اعلی منصب پر فائز تھے. شجاعت کو دیکھیں تو بڑے اعلی منصب پر فائز تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو دیکھیں تو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق عظیم کے مالک تھے. عبادات کے حوالے سے بھی اسی طرح الغرض آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تمام پہلو کا تذکرہ کرنا تو ہمارے لیے مشکل ہے، لیکن اللہ کی توفیق سے کوشش کروں گا کہ چند پہلو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آپ حضرات کے سامنے ذکر کروں. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ابتدائی تعارف یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ابو القاسم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک محمد اور احمد ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مکہ المکرمہ میں ہوئی. مکہ مکرمہ میں آپ پیدا ہوئے.
आम फील वाले साल माह रबीउल अव्वल में पीर के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल के बाद नबुव्वत और रिसालत के मनसब पर फायज हुए। 13 साल जिंदगी प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्काबल मुकर्रमा के अंदर गुजारे। 13 साल मक्का में रहे, दावत का काम, तबलीग का काम और अल्लाह की तौहीद बयान फरमाते रहे। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 13 साल के बाद यसरिब की तरफ हिजरत फरमाई। 10 साल प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में यसरिब के अंदर रहे और 63 साल जिंदगी पाई। 63 साल के बाद प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से अल्लाह के पास जो है वो रुखसत हुए। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बेशुमार खसाइस हैं, खसाइस यानी खुसूसियात हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी की बेशुमार खसूसियात हैं। खसूसियात का माना यह हुआ कि जो अल्लाह ने दूसरे अंबिया को वो खसाइस खसूसियात से नहीं नवाजा था, जो खसूसियात हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के अंदर मौजूद थी। मसलन अल्लाह ताला ने आपको हौज कौसर अता फरमाई और आलम अरबाह के अंदर तमाम अंबिया से मिसाक लिया और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाने के बाद अल्लाह ने खत्मे नबुव्वत का ऐलान कर दिया, नबुव्वत का खात्मा फरमा दिया कि इस आखिरी पैगंबर के बाद अब कयामत तक के लिए कोई नबी और रसूल नहीं आएगा। और इसी तरह प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतन लिल आलमीन बनाकर मबऊस फरमाया गया। तो अलगर्ज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार खसूसियात हैं। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजीम सिफात के मालिक थे, अजीम सिफात के मालिक थे। इंशाअल्लाह मैं तफसील के साथ जिक्र करूंगा उन सिफात आलिया के हवाले से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाती नाम मोहम्मद और अहमद हैं और सिफाती नाम बेशुमार नाम है आपके। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफाती नाम बेशुमार नाम हैं। एक हदीस है सही बुखारी में और सही मुस्लिम के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे 5 नाम हैं। आज हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो अस्माए मुबारक हैं उनका जिक्र करेंगे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेरे 5 नाम हैं, उनमें से पहला नाम मेरा मोहम्मद है, मोहम्मद मेरा नाम है। मोहम्मद अरबी के अंदर उसे कहते हैं जिसकी तारीफ की जाए। मोहम्मद इसमें मफूल का सीगा है, बाबे तफ़ईल है और इसमें बाबे तफ़ईल की खसूसियत ये है कि बाबे तफ़ईल के अंदर तकरार वाला माना पाया जाता है और दवाम का माना उलमाए किराम इस बात को जानते हैं कि दवाम हमेशगी और तकरार का माना पाया जाता है। मोहम्मद इसका माना यह हुआ कि ऐसी शख्सियत और ऐसी जात जिसकी तारीफ हमेशा हमेशा की जाए और जिसकी तारीफ तकरार के साथ यानी बार बार जिसकी तारीफ की जाए उसे मोहम्मद कहते हैं। लफ्ज मोहम्मद ये हम्द से है और हम्द कहते हैं तारीफ को, यानी अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ। और ये मोहम्मद हम्द से निकला है,
मोहम्मद का हे मीम दाल हम्द और हम्द का मादा भी है हे मीम दाल हम्द और हम्द कहते हैं तारीफ को। तो ये हम्द से मोहम्मद निकला है। वदम्मल इलाह इस्मल नबी जी महस्मी ही कि अल्लाह ताला ने अपने नाम से अपने प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक निकाला है। वदम्मल इलाह इस्मल नबी और अल्लाह ताला ने अपने नाम के साथ प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को जमा फरमाया है बिला दिया है। तो आपकी जो उम्मत है वो भी हमादून है यानी तारीफ करने वाली। और इसी तरीके से आपकी उम्मत में से जो साबिरीन है सबर करने वाले हैं कयामत के दिन जन्नत का आला तरीन उन्हें जो मकान मिलेगा वो बैतुल हम्द है, जो महल मिलेगा वो बैतुल हम्द है। और कयामत के दिन प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झंडा अता फरमाएंगे जिसका नाम लिबाउल हम्द होगा और उस झंडे के नीचे तमाम इंसानियत जमा होगी। नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला ने मुझे इस खसूसियत से नवाजा है कि कयामत के दिन तमाम इंसानियत और तमाम अंबिया मेरे झंडे के नीचे होंगे। अल्लाह ने कयामत के दिन लिबाउल हम्द जो हम्द का झंडा है वो मेरे हाथ में अल्लाह ने आता फरमाना है। वला फख्र और मुझे इस बात के ऊपर कोई फख्र नहीं है। मोहम्मद जिसकी तारीफ की जाए, लफ्ज मोहम्मद कुरान करीम में चार मकामात ऐसे हैं जहां जिक्र हुआ है। पहला मकाम चौथे पारा में ग़ज़वे उहद के बाद इन आयात का नुज़ूल हुआ वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिही रुसुल अफ़इन माता औ क़ुतिलन क़लबतुम अला आक़ाबिकुम। तो यहाँ भी लफ्ज़ मोहम्मद के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब किया गया। और इसी तरीके पर कुरान करीम में एक सूरत है जिसका नाम सूरत मोहम्मद है यानी पूरी सूरत लफ्ज़ मोहम्मद के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्म मुबारक के साथ पूरी सूरत को नाज़िल फरमाया गया। और उसमें एक आयत करीमा है वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात व आमनू बिमा नुज़िला अला मुहम्मदिन वहुवल हक्कु मिन रब्बिहिम। तीसरा मकाम खत्म नबूवत का जब मसला बयान हुआ तो खत्म नबूवत के मसले पर भी अल्लाह ताला ने मोहम्मद के लफ्ज के साथ आपको खिताब फरमाया मा काना मुहम्मद अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमन नबिय्यीन। तो इसमें क्या बात है मा काना मुहम्मद ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उम्मत का जो ताल्लुक है वो नसब का ताल्लुक नहीं है बल्कि वो उम्मत की तरफ मबऊस हुए हैं रसूल बनाकर भेजे गए हैं। और अल्लाह फरमाते हैं हमने जब इन्हें रसूल और नबी बनाकर मबऊस फरमाया तो इसके साथ साथ हमने खत्म नबूवत का भी ऐलान कर दिया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कयामत तक के लिए कोई नबी और रसूल नहीं आ सकता। तो और इसी तरीके से सूरह जो है वो फतह के अंदर सूरह फतह के आखिर में भी अल्लाह ताला ने लफ्ज़ मोहम्मद के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब फरमाया मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीन मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फारि रुहमाउ बैनहुम के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं वल्लज़ीन आमनु मअहु और जो आपका ईमान लेकर आए हैं वो कुफार पर शदीद हैं आपस में रहीम और मेहरबान हैं। तो इस मकाम पर भी
यानी सूरह फतह की आखिरी जो आयत करीमा है वहां भी अल्लाह ताला ने लफ्ज मोहम्मद के साथ प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब फरमाया। लफ्ज मोहम्मद के पांच हरूफ हैं, यानी मीम, हा और डबल मीम और दाल, मीम मीम और दाल, पांच हरूफ हैं। हदीस में आते हैं कि जो कुरान करीम का एक हर्फ पढ़ते हैं उसे दस नेकियां मिलती हैं, और अलिफ अलिफ लामी में एक हर्फ नहीं बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है और मीम एक हर्फ है, यानी जिसने अलिफ लाम मीम पढ़ा तो उसे तीस नेकियां मिलेंगी। और उम्मत में से जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक लिया यानी मोहम्मद कहा तो उसे पचास नेकियां मिलेंगी अल्लाह की तौफीक से। ये मोहम्मद लफ्ज है क्योंकि ये पुरानी लफ्ज है और कुरान करीम में चार मकामात पर लफ्ज मोहम्मद का जिक्र हुआ है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरे पांच नाम हैं, मैं मोहम्मद हूं यानी जिसकी तारीफ की जाए, ऐसा रसूल कि जिसकी फरिश्ते भी तारीफ करें, ऐसा रसूल जिसकी इंसान भी तारीफ करें, ऐसा रसूल जिसकी अरब भी तारीफ करें, ऐसा रसूल जिसकी अजम भी तारीफ करें, ऐसा रसूल जिसकी मुस्लिम भी तारीफ करें, ऐसा रसूल जिसकी गैर मुस्लिम भी तारीफ करें, ऐसा रसूल जिसकी कुरान भी तारीफ करें, ऐसा रसूल जिसकी तौरात और इंजील जबूर और सहीफे भी तारीफ करें, उसे मोहम्मद कहते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह। ये ऐसी शख्सियत जिसकी तमाम कायनात तारीफ करें उसे मोहम्मद कहते हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा नाम मोहम्मद है, ये आपका जाती नाम है। फिर फरमाया कि मेरा नाम अहमद है, अहमद इसमें तफजील का सीगा है ग्रामर के एतबार से, जिसकी सबसे ज्यादा यानी जो सबसे ज्यादा तारीफ करने वाला है उसे अहमद कहते हैं। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ज्यादा तमाम इंसानियत से ज्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब की अपने परवरदिगार की तारीफ की, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रब्बुल आलमीन की तमाम इंसानियत से बढ़कर तारीफ की है, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहमद कहा जाता है। और ये अहमद हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी उम्मत से कहा था कि मैं मुबश्शिर बनाकर भेजा गया हूं, मैं खुशखबरियां देने सुनाने आया हूं, मैं एक ऐसे ऐसे रसूल की जो मेरे बाद आएगा जिसका नाम अहमद होगा, मिन बाद इस्मुहु अहमद, ये कुरान करीम के अल्फाज हैं कि मैं खुशखबरियां सुनाने आया हूं, एक ऐसा रसूल जो बादी मेरे बाद आएगा जिसका नाम अहमद होगा। तो प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा अपने परवरदिगार की तारीफ करने वाले हैं तो अहमद हुए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम इंसानियत और तमाम कायनात चूंकि तारीफ करती है तो इसीलिए आपको मोहम्मद कहा जाता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरा नाम माही है, और माही कहते हैं महफ, मीम हा वाव, महफ कहते हैं मिटाने को, माही इसमें फाइल हुआ कि मिटाने वाला। अल्लाह ताला ने मुझे भेजकर यानी कुफ्र को मिटा दिया है, यानी कुफ्र को मिटाने आया हूं, कुफ्र का खात्मा करने आया हूं, यानी जो अल्लाह के मुनकर हैं, तौहीद के मुनकर हैं और जो रसूलुल्लाह के मुनकर हैं, जिन्होंने अल्लाह के साथ ऐलान बगावत कर रखा है,
तो उन्हें मैं बिठाने आया हूं, उनका खात्मा करने आया हूं। पर मैं अगर माही अल्लाही यकुल्लाहु बियल कुफरा, अल्लाह ताला ने मुझे भेज कर कुफर का खात्मा कर दिया है और अल्लाह ने दीन इस्लाम को कायम फरमा दिया है, इस्लाम को गालिब करने आया हूं और कुफर को मगलूब करने आया हूं। ये हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का मकसद था कि अल्लाह की वहदानियत को कायम करना, अल्लाह की तौहीद को कायम करना, दीन इस्लाम को गालिब करना और कुफर को मगलूब करना, ये हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का मकसद था और ये मकसद अल्लाह की तौफीक से मुकम्मल हुआ। अनल माजी, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अनल हाशिर, मैं हाशिर बनाकर भेजा गया हूं। हाशिर हा शीन और रा, यानी जमा करना, अनल हाशिर यानी इसमें कैसे फायल है जमा करने वाला। कयामत के दिन तमाम इंसानियत मेरे कदमों में जमा होगी। अनल हाजिर अल्लज़ी यहशुल्लाहु, कि अल्लाह तबारक व तआला तमाम इंसानियत को अला कदमैया मेरे कदमों में जमा फरमाएगा, तमाम इंसानियत को मैं जमा करने आया हूं। तो इसीलिए आपको हाशिर कहा जाता है। आप मोहम्मद हैं, आप अहमद हैं, आप माही हैं, आप हाशिर हैं और पांचवा नाम फरमाया कि अनल आकिब, अल्लाह ताला ने मुझे आकिब बनाकर भेजा है। अल्लज़ी लैसा बादहु नबी, आकिब उसे कहते हैं कि जो तमाम अंबिया के बाद आने वाले हैं और तमाम अंबिया के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का खात्मा फरमा दिया। अनल आकिब, मैं आकिब हूं, मेरे बाद कयामत तक के लिए कोई नबी और रसूल नहीं आ सकता। एक और हदीस है उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं नबी जो तौबा हूं। नबी जो तौबा का माना यह होता है कि ऐसा नबी जो हमेशा हमेशा अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अल्लाह की तरफ रुजू फरमाते हैं। तमाम गज़वात के अंदर तारीख इस्लाम का अगर आप मुताला करें, गज़वात का मुताला करें, गज़वा बद्र है या गज़वा उहद है या गज़वा तबूक है या गज़वा हुनैन है, या आप मक्का में हैं या आप मदीना में हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम हालात में अल्लाह की तरफ रुजू किया, अल्लाह की तरफ इनाबत थी, अल्लाह की तरफ यह वो तवज्जो फरमाई। इसीलिए प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबीउत तौबा कहते हैं और उम्मत को तालीम देकर गए हैं कि उम्मत को चाहिए कि तमाम हालात में वो अल्लाह की तरफ रुजू करे, अल्लाह की तरफ वो तौबा करे, अल्लाह की तरफ इनाबत करे। अगर खुशियां हैं तो फिर भी अल्लाह की तरफ इनाबत, अगर गम है, परेशानियां हैं, मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, तो फिर भी अल्लाह की तरफ तौबा, अल्लाह की तरफ रुजू, तमाम हालात में अल्लाह की तरफ रुजू किया जाए। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ऐसा करते थे, इसीलिए आपको नबीउत तौबा कहते हैं। फिर उस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अनल मुकफ्फी, मुकफ्फी कि अल्लाह ने मुझे मुकफ्फी बनाकर भेजा है। मुकफ्फी का माना ये है कि मेरे पास कोई नबी नहीं आएगा। यानी दो चीजें हैं, एक चीज तो ये है कि अल्लाह ने तमाम अंबिया के बाद मुझे भेजा है, तमाम अंबिया मुझसे पहले थे, हजरत आदम, हजरत इब्राहिम, हजरत याकूब, हजरत मूसा, हजरत ईसा, तमाम अंबिया मुझसे पहले थे, तमाम अंबिया के बाद अल्लाह ने मुझे भेजा है, इसीलिए मैं मुकफ्फी हूं। और इस एतबार से भी कि मेरे बाद अब कयामत तक के लिए नबी और रसूल नहीं आएंगे, तो लिहाजा मैं मुकफ्फी हूं।
तो ये दोनों चीजें शामिल की जाए मुकफ्फी के अंदर, पहली चीज कि अंबिया के बाद और दूसरी चीज के कयामत तक के लिए अब कोई नबी और रसूल नहीं आ सकता, अटल मुकफ्फी। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्माए मुबारक हैं, मैं कि मैं मोहम्मद हूं, मैं अहमद हूं, और मैं बाकी हूं, और मैं हाजिर हूं, और मैं आतिब हूं, और मैं नबी की तौबा हूं, और मैं मुकफ्फी हूं। और इस हदीस में एक लफ्ज है कि मैं नबी जो मलहमा हूं। मलहमा कहते हैं जंग को, मलाहिम इसकी जमा है। मुहद्दिसीन ने अबवाब बयान किए हैं, अबवाब मलाहिम यानी गजबात के अबवाब, गजबात के मसायल, जंगों के मसायल। फरमाया कि मैं नबी जो मलहमा हूं, कि मैं गजबात वाला नबी हूं, जंगों वाला नबी। इसका माना यह हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान बदर के अंदर जिहाद किया, मैदान उहद के अंदर जिहाद किया, गज़वे हुनैन के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद किया, गज़वे तबूक के अंदर रोमियों के साथ ये जंग थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ जो है वो वहां तबूक के जो रोमी थे उनके साथ जंग की। तो फरमाया नबी जुल मलहमा हूं, कि मैं ऐसा नबी हूं कि मैंने बहुत सारी जो है वो जंगें लड़ी हैं। तो प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद हैं, अहमद हैं, माही हैं, हाशिर हैं, आतिब हैं, और नबी जुल तौबा हैं, और नबी जुल मुकफ्फी हैं, और नबी जुल मलहमा हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक हैं, अस्माए मुबारक हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफाती नाम बहुत ज्यादा सिफाती नाम है, या अय्युहन नबी जो इन्ना अरसलनाक शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरन व दाइयन इलल्लाहि व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। आप दाई बन कर आए हैं, अल्लाह की तरफ दावत देने वाले, आप शाहिद बनकर आए, आप मुबशिर बन के आए, आप नजीर बन के आए, आप सिराज मुनीर बन के आए, आप रऊफ रहीम बन के आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरीस बनकर आए, के ईमान वालों के फायदे पर जो है वो हरीस थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मुशफिक थे, मेहरबान थे, अजीज थे। लकद जाअकुम रसूलुम मिन अन्फुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम। कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफाती नाम है। तो आज के जो हमने जो है बालूबात दी है सीरतुल नबी के हवाले से, आपका इब्तदाई जो तारुफ है वो आपके सामने जो है वो लिखे हुआ है। बाकी इंशाअल्लाह हम जो है ना वो एक एक चीज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के हवाले से, आपके अफू के हवाले से, आपकी शुजाअत के हवाले से, आपकी दावत के हवाले से, आपकी खसूसियात के हवाले से इंशाअल्लाह हम जो है वो एक एक चीज को लेकर जो है वो तफसील के साथ आप हजरात के सामने बयान करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है जो कुछ मैंने बयान किया है अल्लाह ताला उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, कुरान और हदीस की फहम अता फरमाए, अल्लाह ताला हमारे तमाम सगीरा कबीरा गुनाह माफ फरमाए, अल्लाह ताला हम सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.